अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, कैसे मिजाज हैं आपके। उम्मीद है खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा स्टेयर सर्किट पर, जिसे उर्दू में हम सीडी सर्किट भी कहते हैं। हम एक सॉफ्टवेयर की मदद से इस सर्किट को डिज़ाइन करेंगे और इसकी वर्किंग देखेंगे, फिर हम इसको प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंट करेंगे। दोस्तों, स्टेयर सर्किट वहाँ पर इस्तेमाल होता है जहाँ पर कोई सीढ़ी हो और इसके ऊपर कोई लैंप यानी बल्ब वगैरह लगा हो। मिसाल के तौर पर आपको इस वीडियो में नज़र आ रहा होगा, एक दरवाज़ा नीचे किसी साइन की तरफ खुलता है, जबकि ऊपर वाला दरवाज़ा ऊपर वाले पोर्शन की तरफ खुलता है। इन सीढ़ियों पर एक अदद बल्ब भी लगा हुआ है। आप चाहते हैं कि इसे 2 स्विच से कंट्रोल करें। हम चाहते हैं जब हम नीचे से ऊपर जाएं तो इसे स्विच की मदद से ऑन करें, फिर ऊपर पहुंचकर दूसरे स्विच की मदद से इसे ऑफ कर दें। दोस्तों, इसके लिए 2 अदद 2 वे स्विच इस्तेमाल होंगे। इन स्विचेस के 3 टर्मिनल होते हैं। हम इन दोनों स्विच के बैर वाले दोनों टर्मिनल्स को आपस में जोड़ लेंगे। फिर फेस यानी लाइव वायर को एक स्विच के दरमियान वाले टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे, जबकि न्यूट्रल वायर को डायरेक्ट बल्ब के साथ कनेक्ट कर लेंगे। दूसरे स्विच के दरमियान वाले टर्मिनल को हम बल्ब के साथ कनेक्ट कर लेंगे। चलें जी, इसे एक सॉफ्टवेयर पे इम्प्लीमेंट करते हैं। जी, एक अदद ले लेते हैं एसी वोल्टेज सोर्स। चलें इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। फिर इसकी वैल्यूज़ एडजस्ट कर लेते हैं 220 वोल्ट। फिर आउटपुट पे एक अदद लैंप यानी बल्ब ले लेंगे। इसके बाद 2 अदद 2 वे स्विच हम ले लेंगे। फिर हम वोल्टेज सोर्स के पॉजिटिव टर्मिनल को एक 2 वे स्विच के सेंटर वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे। जो न्यूट्रल होगी उसे डायरेक्ट हम लैंप यानी बल्ब को दे देंगे। फिर 2 वे स्विच के बैर वाले दोनों टर्मिनल को आपस में कनेक्ट कर देंगे। दूसरे स्विच के दरमियान वाले टर्मिनल को लोड यानी बल्ब के साथ कनेक्ट कर देंगे। जैसा कि आपको नज़र आ रहा है, स्विच 1 जो है ये डोर 1 के साथ लगा हुआ है, नीचे वाले डोर के साथ लगा हुआ है। जो स्विच 2 है वो ऊपर वाले डोर के साथ लगा हुआ है। हम स्विच 1 को जो ही प्रेस करेंगे हमारा बल्ब ऑन हो जाएगा। फिर ऊपर वाला जो स्विच 2 है हम उसे जो ही दबाएंगे हमारा बल्ब ऑफ हो गया है। इसी तरह ये वर्किंग करता है। इसी तरह कोई ऊपर से नीचे आ रहा है तो वो स्विच 2 को प्रेस करेगा, हमारा लोड ऑन हो जाएगा। फिर नीचे आके स्विच 1 को जो ही प्रेस करेगा लोड ऑफ हो जाएगा। चलें जी, इसे प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करते हैं। इन 2 वे स्विचेस के बैर वाले दोनों टर्मिनल्स को आपस में कनेक्ट कर लेंगे। फिर इसके बाद जो हमारा लोड है, जो लैंप है, उसके एक टर्मिनल को एक 2 वे स्विच के दरमियान वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे। फिर एक वोल्टेज सोर्स लेंगे, वापडा लेंगे। पॉजिटिव या लाइव वायर को हम दूसरे स्विच के दरमियान वाले टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे, जबकि नेगेटिव या न्यूट्रल जो वायर है वो डायरेक्ट लोड यानी बल्ब को उसके साथ कनेक्ट कर लेंगे।